दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं तेज़ नज़ले का घरेलू और आसान उपाय। इसके इस्तेमाल से न सिर्फ नज़ला बल्कि खांसी में भी आराम मिलेगा। तो आइए देखते हैं दवा बनाने की विधि और इस्तेमाल करने का तरीका। 5 ग्राम अदरक लें और उसे 1 कप पानी में अच्छे से उबालें। फिर उसमें थोड़ी चाय पत्ती, दूध और चीनी डालकर अच्छे से उबालें और एक कांच के बर्तन में छान लें और गरम गरम धीरे धीरे पिएं। इस दवा को रात में सोते समय 2 से 3 दिन तक लें। तेज़ नज़ला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यदि नज़ले के साथ बलगम वाली खांसी भी है तो इसके लिए अदरक का रस, नागरबेल का रस और शहद तीनों बराबर मिला लें और इसे सुबह शाम आधा चम्मच की मात्रा में चाटें। आवश्यकता अनुसार इसे 3-4 दिन तक सेवन कर सकते हैं और 2 दिन बाद ताज़ी दवा बनाते रहें। परहेज तली खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। दोस्तों, इस नुस्खे को इस्तेमाल करें और कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दें। हमारा यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी शेयर करें ताकि इन नुस्खों का फ़ायदा उन सबको भी मिल सके। उपाय हमारे और फ़ायदे आप सबके। इसी ख्याल के साथ अब दीजिए इजाज़त। जल्दी ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज़ और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।